दोस्तों वेलकम टू अनदर न्यू वीडियो। दोस्तों आज है 30 जुलाई 2024। आज देखते हैं कि हैमस्टर कॉम्बैट ने कौन सा सीक्रेट कोड डेली साइफ़र के लिए सिलेक्ट किया है। तो डेली साइफ़र के लिए आपने मेन मेन्यू में आ जाना है। तो डेली रिवार्ड को देख लेते हैं आज का डेली रिवार्ड कितना होने वाला है। तो दोस्तों 25 के आज का हमारा डेली रिवार्ड है। तो सबसे पहले डेली रिवार्ड कलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों ये देखिए आज का हमने डेली रिवार्ड कलेक्ट कर लिया है और अब बैक जाते हैं और डेली साइफ़र कोड देखते हैं कि डेली साइफ़र कोड क्या है। दोस्तों डेली साइफ़र कोड आपको इनपुट करना तो उम्मीद है आता ही होगा। अगर नहीं आता है हम साथ में सिंबल्स भी लगा देंगे कि कौन कौन से सिंबल्स दबाकर आप एक वर्ड जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और शेयर कर लीजिए। तो दोस्तों आज का डेली साइफ़र मोर्स कोड है एटॉमिक। दोस्तों एटॉमिक है आज का डेली साइफ़र मोर्स कोड। तो ए के लिए डॉट स्लैश डॉट स्लैश, टी के लिए टैप एंड होल्ड डैश, ओ के लिए डैश डैश डैश, एम के लिए डबल डैश डैश डैश, ओ के लिए डबल डॉट, सी के लिए डैश डॉट डैश डॉट, आई के लिए डबल डॉट, सी के लिए स्लैश डॉट स्लैश डॉट। दोस्तों ये देखिए हमने आज का साइफ़र कोड डी कोड कर लिया है। दोस्तों गेट प्राइस पर क्लिक करते हैं। दोस्तों ये देखिए 1 मिलियन क्वींस हमारे बैलेंस में ऐड हो चुके हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारी मिनी गेम वीडियो देखना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आपके पास हमारी मिनी गेम की वीडियो भी आ जाएगी। दोस्तों ये तो आज की वीडियो, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी ऐसी वीडियोस आप तक टाइमली पहुंचती रहें। शुक्रिया।